नहीं रही अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके लिए चिकन महारानी की रेसिपी लेकर आई हूँ। नाम से ज़ाहिर है बहुत रिच है, बहुत क्रीमी है। ज़रूर ट्राई करें, ज़बरदस्त रेसिपी है। रेसिपी पसंद आए सब्सक्राइब करें, बेल को क्लिक कीजिए। हर नई रेसिपी आपके पास सबसे पहले आ जाएगी। अब आते हैं रेसिपी की तरफ। बड़ी काली इलायची ली है मैंने, एक अदद जाएगी इसमें। मैंने दो छोटी छोटी सी ली हैं। अच्छा, तीन जो हैं वो लाल मिर्च जाएगी गोल वाली, और जायफल जाएगी इसमें छोटा सा पीस, जैसे कि आप देख सकते हैं 1/5 हिस्सा। और जावित्री जो है वो एक जाएगा, जैसे एक जायफल में ये 4 पीस होते हैं वही जाएंगे। और ज़ीरा जाएगा 1.5 टी स्पून, 1.5 टी स्पून ज़ीरा जाएगा। धनिया जाएगा साबुत 1.5 टेबल स्पून। और इसमें हरी इलायची जाएगी इसमें 5 अदद, और सौंफ जाएगी इसमें 1 टेबल स्पून। अब इन चीज़ों को हम हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। 1-2 मिनट हमने यहाँ पर इसको रोस्ट करा, अच्छी से खुशबू आ गई। फिर हमने इसको थोड़ा सा ठंडा होने के बाद इसको हमने हल्का सा इसको चंद सेकंड के लिए इसको मशीन को चलाना है। बहुत बारीक पाउडर नहीं चाहिए, ऐसा चाहिए ज़रा सा। उसके बाद हमने यहाँ पर 2 हरी मिर्च ली और 15 काजू लिए। अगर आप चाहें तो यहाँ 3 हरी मिर्च भी ले सकते हैं। आप अगर मिर्च खुलती हुई खाते हैं तो 3 डाल दिएगा। थोड़ा सा पानी के साथ इसको भी पेस्ट बना लेते हैं। चिकन ली मैंने 1 किलो, उसके अंदर मैंने जिंजर गार्लिक का पेस्ट डाला 2 टेबल स्पून। हल्दी जाएगी 1 टीस्पून, गरम मसाला 1/2 टीस्पून, काली मिर्चों का पाउडर 1/2 टीस्पून, नमक 1 टीस्पून। मसाले इसमें ज़्यादा नहीं जाएंगे, ऑलरेडी हम मसालों को ग्राइंड कर चुके हैं, बस वही मसाले ज़्यादा जाएंगे इसमें। दही जाएगा 1 कप, तकरीबन 200 ग्राम। अब अच्छी तरह से करेंगे इसको मिक्स। बहुत अच्छी तरह मिक्स करने के बाद अगर टाइम है तो आधा 1 घंटा भी रख सकते हैं, 2 घंटे भी रख सकते हैं। वरना फिर जब तक ओनियन करते हैं जब तक आपने इसको मेरिनेशन होने के लिए रख दें। 1/4 कप हमने ऑयल लिया। ऑयल थोड़ा गर्म हो जाए फिर हमने इसमें 1 कप मेजरमेंट वाला बारीक कटी ओनियन ली। तकरीबन 3 जो है वो छोटे साइज़ की बारीक ओनियन थी, उसको बारीक बारीक काटा है मैंने। प्याज जो है सॉफ्ट हो जाए फिर हमने इसमें चिकन डाल दिए। प्याज का कलर चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ सॉफ्ट होने का इंतज़ार करें। फिर इसमें चिकन डाल के इसको थोड़ा सा हमने यहाँ पर 1-2 मिनट हमने यहाँ इसकी भुनाई करी है दरमियानी आंच पे। फिर दरमियानी आंच पे हमने इसको ढक के रख दिया है कि ऑयल सेपरेट हो जाए, और ये अपने ही पानी में थोड़ी सी कुक भी हो जाएगी। तो ये देखें 75% जो है वो चिकन कुक भी हो जाएगी। 7-8 मिनट आप छोड़ देंगे तो। अब ये देखें हल्का सा पानी रहता था तो हमने ये मसाले डाल दिए। यहाँ हमने खूब करी इसकी बुनाई, तकरीबन 4-5 मिनट मैंने इसकी बुनाई करी है। आप इसकी शक्ल देख सकते हैं कितनी ज़बरदस्त सी इसका जो है वो स्ट्रक्चर निकला है। खूब ऑयल भी इसका सेपरेट हो चुका है। अब यहाँ हमने काजू और हरी मिर्चों का पेस्ट डाल दिया। ऑयल सेपरेट हो जाए तब आपने ये पेस्ट डालना है, ये याद रखें, पानी हो जब नहीं डालना है, खुश्क करने के बाद। इसकी भी हमने यहाँ 4 मिनट भुनाई करी अच्छे से। आप ये देख सकते हैं कि कितना अच्छा इसका कलर आया है। फिर उसके बाद हमने यहाँ 1/2 कप पानी डाला, और 1/2 कप पानी डालने के बाद अच्छी तरह मिक्स करें। और मिक्स करने के बाद इसको हमने ढक के 5 मिनट कुक करना है। 5 मिनट जो है वो कुक हो चुका है। चिकन भी अच्छे से गल चुकी है और ऑयल भी देखें कितना बेहतरीन सेपरेट हो चुका है। अब यहाँ पर आपने यहाँ पर क्रीम डालनी है, और घर की मलाई भी डाल सकते हैं 2 टेबल स्पून, और क्रीम भी डाल सकते हैं। उसके बाद इसको करेंगे अच्छी तरह से मिक्स, और बहुत अच्छी तरह जब आप मिक्स कर लें तो फिर इसमें चूल्हा बंद कर देंगे, और हरा धनिया और हरी मिर्चें डाल के गार्निश करें और फिर डिश आउट करें तो बहुत ज़बरदस्त सी रेसिपी रेडी है। उम्मीद करती हूँ आज की रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। ज़रूर इसको ट्राई करें, और पराठों के साथ, नान के साथ इसको नोश फरमाएँ। ज़बरदस्त रेसिपी तैयार है। उम्मीद करती हूँ आज की रेसिपी आपको पसंद आए। थैंक यू फॉर वॉचिंग। दुआओं में याद रखें, अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।